अमेरिका की वस्ती मगरबी रियासतें शदीद बर्फानी तूफान की जद में आ गई। न्यूयॉर्क, इलिनॉय और मिशिगन में बड़ी इमारतें, मकानात और सड़कें 2 फुट से ज़ायद बर्फ से ढक गई। शदीद मौसम के बायस हज़ारों परवाजें मनसूख और ताख़ीर का शिकार हुई, जबकि शिकागो के एयरपोर्ट पर 8.4 इंच बर्फबारी रिकॉर्ड की गई, जो शहर में नवंबर के महीने की सबसे ज़्यादा बर्फबारी का नया रिकॉर्ड है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है आज से अमेरिका के बेशतर हिस्सों में मज़ीद बारिश, बर्फबारी और तेज़ हवाएं चलने की तवक्को है। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो सकता है।